स्टूडियो के सौजन से और ये आप लोगों के समझ में आवाज जा रही है परम आदरणीय गुरुदेव रतन कुमार शास्त्री के आशीर्वाद से मैं शिवा शास्त्री ग्राम राय खंडौली जिला फर्रुखाबाद वाले एक जीजा अपने साली से कह रहा है और बोला साली शास्त्री जी और हमारे शिष्य प्रेमपाल अंग्रेज और छोटी बिटिया और हमारे वॉल्यूम पर संगति भी कर रहे हैं हमारे शिष्य जीजा बोला